ना अथी कर। देखिए ये चिड़िया गोपाल जी के केस के ला के ये घर बना लिया। इंसान ही तो बड़ा समझदार, देखिए कितना समझदार ये चिड़िया है। इसका दोस्त है पंछों को बुला लेती है, अब आते कि मालिक को बुलाती है, मालिक ये है। मालिक काम दौड़ा लगी चिल्लालक से। और पानी और खाना ये मालिक दे दिए और खाने लगी। अभी ये खोथा आई है देखने।